दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल एनआर क्लासेस में। दोस्तों उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर सामने आ रही है, जिसका आपको काफ़ी समय से इंतजार था। चलिए दोस्तों ले चलता हूँ आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये यूपी की ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पर पहले ही नंबर पर ये नोटिस जारी किया गया है आज की डेट में। आयोग के विज्ञापन संख्या 1 परीक्षा 2016-2017, विज्ञापन संख्या 26 परीक्षा 2016 का विज्ञापन संख्या 27 परीक्षा 2016 के अंतर्गत लिखित परीक्षा के आधार पर अगले चरण की हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा तथा हिंदी आशु लेखन एवं टंकण परीक्षा आयोजित किए जाने के संबंध में सूचना है। तो ये नोटिस जारी किया गया है आज की डेट में और ये टाइपिंग के लिए नोटिस जारी किया गया है। चलिए मैं दिखा देता हूँ, इसको मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये मैंने नोटिस डाउनलोड कर रखा है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पिका भवन तिरचल गोमती नगर, आज की डेट का ये नोटिस है 11 अक्टूबर 2019। तो थोड़ा दोस्तों पढ़ के बताता हूँ क्या नोटिस है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के विज्ञापन संख्या 1 परीक्षा 2017 द्वारा कनिष्ठ सहायक प्रतियोगात्मक परीक्षा 2017 के अंतर्गत विज्ञापित कनिष्ठ सहायक के 115 रिक्त पदों के विज्ञापन संख्या 26 परीक्षा 2016 द्वारा सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक सामान्य चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा 2016 के अंतर्गत विज्ञापित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक के 536 रिक्त पदों तथा विज्ञापन संख्या 27 2016 की वैकेंसी है। सम्मिलित आशु लिपिक परीक्षा 2016 के अंतर्गत विज्ञापित आशु लिपिक के 352 रिक्त पदों के साथ संपन्न लिखित परीक्षा के उपरांत, इसको आप देख सकते हैं, पूरा वीडियो को पॉज करके देख लीजिए। अगर आपको पढ़ना तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर इसको पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों इसकी टाइपिंग के लिए ये नोटिस जारी किया गया है। इसमें 3 ऑप्शन दिए हुए हैं। परीक्षा संख्या 2017 की जो वैकेंसी थी, उसके बाद दोस्तों 2016 की वैकेंसी है, उसके बाद दोस्तों 2016 की 2 वैकेंसी हैं। आप इसको देख सकते हैं। टाइपिंग के लिए कनिष्ठ सहायक और कनिष्ठ सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक और सम्मिलित आशु लिपिक सामान्य चयन। तो यहाँ पे तिथि दे रखी है। उसके बाद दोस्तों आपकी पाली दे रखी है, किस समय आपको बुलाया जाएगा टाइपिंग के लिए। और दोस्तों स्थान लखनऊ दे रखा है, लखनऊ में आपको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। तो आप इसको देख सकते हैं। पूरा आप डिटेल में पढ़ने के लिए यूपी की ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाइए, या आपको यूपी की ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। दोस्तों यही सूचना थी जो आपको देनी थी। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी सूचना पसंद आई होगी। अगर दोस्तों हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आपका दिन शुभ हो।